بقطع السلام على عباد الذين استطاع أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القادمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم انسان جذبات اور احساس رکھنے والا دل رکھتا ہے جب مل جل کر رہتا ہے تو کبھی اسے خوشی ملتی ہے کبھی اسے نفرت ملتی ہے کبھی اس کے اوپر محبت غالب آتی ہے کبھی اس پر غصہ آتا ہے یہ انسان کی مختلف کیفیات اس کی مثال یوں سوچیے کہ جیسے برتنوں کو ایک جگہ رکھا جائے تو وہ کھٹکتے ہیں آواز آتی ہے اسی طرح انسان جب مل جل کر رہتے ہیں تو ان کے درمیان بھی بسا اوقات رنجشیں ہو جاتی ہیں اس کی عام طور پر وجہ غفلت ہوتی ہے کہ ایک آدمی دوسرے کی توقعات کو پورا نہیں کرتا اب جب توقعات ٹوٹتی ہیں تو انسان کو غصہ آتا ہے جب توقع کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو غصہ آتا ہے تو بہرحال یہ زندگی کا ایک حصہ ہے کہ انسان ان مختلف کیفیات میں سے گزر کے زندگی گزارتا ہے لیکن اچھا انسان وہ ہے کہ جو غصے کے عالم میں اپنے آپ کو قابو کر لے غصے میں بے قابو ہو جانا یہ کوئی اچھی علامت نہیں ہوتی اس کی مثال یوں سمجھیے کہ گاڑی کو تیز چلانا کوئی مہارت نہیں ہوتی گاڑی کو کنٹرولڈ چلانا یہ مہارت ہوتی وہ تو بچے کو سٹیئرنگ پہ بٹھا دیں اور وہ سپیڈ کو دبا دے تو گاڑی تیز چلے گی تو تیز چلانا کوئی مسئلہ نہیں ہے کنٹرولڈ حالت میں چلانا یہ مہارت ہوتی ہے تو انسان کے طبیعت کے اندر غصے کا آ جانا یہ ایک معمول کی بات ہے مواقع ہوتے ہیں جن پہ غصہ آتا ہے لیکن اچھا انسان ہو کہ جو غصے کو کنٹرول کرے چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہادر کون ہے صحابہ کرام نے عرض کیا اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو دوسرے کو پچھاڑ دے فرمایا نہیں تو عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی بتا دیجئے تو فرمایا کہ جس بندے کو غصہ آئے اور وہ اپنے غصے کو قابو کر لے یہ پہلوان ہوتا ہے یہ پہلوان ہوتا ہے قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ پڑھی گئی جس میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کی اس کیفیت کا ذکر فرماتے ہیں کہ جو پکے سچے مومن ہوتے ہیں والکاظمین الغیظ غصے کو پی جانے والے والعافین عن الناس انسانوں کو معاف کر دینے والے واللہ یحب المحسنین اللہ تعالیٰ ایسے نیکوکاروں سے محبت فرماتے ہیں جو انسان غصے کو پی جائے
दूसरे की गलती को माफ कर दे, तो इस अमल को रब्बे करीम इतना पसंद करते हैं कि ये उस बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं। किसी की गलती को माफ कर देना ये खुदाई सिफत है, ये सिफत अल्लाह ताला की है, वो अफ़ूव है, माफ कर देने वाला है। और बाद बंदों में भी अल्लाह ताला ने यह सिफत रखी होती है कि वह दूसरों को जल्दी माफ कर देते हैं। बाद लोगों के दिल के अंदर गुस्सा बहुत होता है, वो नहीं माफ कर सकते, चुनाचे उनके दिल से गुस्सा निकलता ही नहीं है, चुनाचे इस बात को सीखना पड़ता है कि इंसान किस तरह दूसरों को माफ करने की सिफत अपने अंदर पैदा कर ले। इसकी बुनियाद ये समझ लीजिए कि अगर दिल में मोहब्बत हो, शफकत हो, राफत और रहमत हो, तो माफ करना बड़ा आसान होता है। कैसे? छोटा बच्चा माँ को थप्पड़ मारता है और माँ उसमें एक हाथ चुन लेती है, तो मारा तो थप्पड़ था, हक तो ये बनता था कि एक के बदले दो लगाए जाते, मगर चूंकि माँ को मोहब्बत है और वो समझती है कि ये छोटा सा है, नादान सा है, तो बच्चा माँ के थप्पड़ भी अगर मार देता है तो माँ मोहब्बत में उसके हाथ को चुन लेती है। तो जहां मोहब्बत होगी वहां दिल माफ जल्दी करेगा। तो हमारे अंदर मोहब्बत नहीं होती मखलूक के साथ, अल्लाह की मखलूक के साथ शफकत नहीं होती। उस शफकत और मोहब्बत के ना होने की वजह से हमारे दिल से गुस्से नहीं निकलते और हमारा दिल चाहता है कि बस ये बंदा तो रुए जमीन से जेरे जमीन नीचे चला जाए, कच्चा खा जाए, ईंट का जवाब पत्थर से दे। ये सब बातें उस वक्त हैं जब इंसान अल्लाह की इस नेमत से जो शफकत कहलाती है महरूम होता है। जिसको अल्लाह ताला ये अता कर दे तो बंदा दूसरे की गलती को जल्दी माफ कर देता है, समझता है कि इंसान है, गलती कर जाता है, तो अगर उसने माफी मांगी तो भाई माफी देनी चाहिए उसको। चुनाचे अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को देखिए कि आप इतना ज्यादा माफ करने वाले थे कि इंसान उन वाकयात को सुनकर हैरान रह जाता है। मिसाल के तौर पे अपना दुख तो बंदा फिर भी भूल जाता है, औलाद का दुख बर्दाश्त नहीं होता क्योंकि तबीयत हिसास होती है बच्चों के बारे में। नबी अलैहिस्सलाम की बड़ी साहबजादी सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उन्होंने इरादा किया कि मैं मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत करती हूँ। चुनाचे इस इरादे से वो चल पड़ी, अब कुफ्फारे मक्का को बदल कर गया मुशरिकीन को, तो उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि ये मुसलमानों के पैगंबर इस्लाम की बेटी हो और फिर जीते जागते बकायमी होश व आवाज दिन दिहाड़े यहां से अमन से चली जाएं। तो उन्होंने सैयदा ज़ैनब लाना के एक कजन को ढूंढा, सुख भी अपने पहुंचाते हैं और दुख भी अपने पहुंचाते हैं। उसका नाम था हिबार इब्नुल अस्वद, कजन था वो उनका। उसको गैरत दिलाई, देखो ये तुम्हारे माबूदों को बुरा कहने वाले लोग, इनकी बेटी यहां से चली जा रही है। और अबू सुफियान ने इसमें ज्यादा पार्ट प्ले किया, चुनाचे के बाद गुस्सा आ गया, वो ताक में रहा कि ये कब निकलती है। जब सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मक्का मुकरमा से बाहर निकली
तो वो आया पीछे से और उनकी जो ऊंटनी थी, सवारी थी, पीछे से उसको आके नेजा मारा। अब एक सवारी चल रही हो, अचानक उसको जो वार पड़े तो वो तो बिदकती है, तो वो ऊंट ऐसे बिदका कि सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नीचे चट्टान के ऊपर आकर गिर गई। अब सख्त चट्टान के ऊपर गिरने से उनकी रीढ़ की हड्डी के अंदर चोट आई और जख्म हो गया। पर अल्लाह की शान के वो उस वक्त उम्मीद से भी थी। ये इतनी सख्त चोट थी कि मिसकैरेज हो गया। आप अंदाजा कर सकते हैं कि औरत को कितनी तकलीफ हो सकती है कि जिसका हमल जाया हो जाए। खैर, इस पर अबू सुफियान ने कहा कि भाई देखो, हम इस तरह तो तुम्हें नहीं जाने देते, तुम वापस जाओ मक्का मुकर्रमा। चंद दिनों के बाद बस खामोशी से छुप के निकल जाना, हम कह देंगे चलो हमने तो रोका था ना, तो हम फिर तुम्हें जाने का मौका दे देंगे। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वापस आ गई, कुछ दिन रही मगर बीमार तकलीफ में थी। बिल आखिर कुछ दिनों के बाद उनके देवर कनाना, उन्होंने उनके खाविंद के कहने पर सवारी पे बिठाया और उनको मक्का मुकर्रमा से बाहर जरा दूर एक जगह थी वहां पर छोड़ दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने कुछ सहाबा को भेजा था कि उसको लेके आइए। जब उन्होंने रिसीव कर लिया तो सैयद ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर पहुंच गई। फिर अल्लाह ने रहमत की कि उनके खाविंद अबुल आस जो थे, उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया और वो भी हिजरत करके मदीना आ गए। उन्होंने बाकी जिंदगी नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में गुजारी, मगर सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वो जख्म ठीक नहीं होता था। थोड़े थोड़े अरसे बाद वो हरा हो जाता, तकलीफ ज्यादा हो जाती और इसी तकलीफ के हालत में बिल आखिर वो जख्म इंसान सोचता है कभी मुझे मौका मिले इससे तो मैं निमटूंगा, और वो अपना हक समझता है कि मुझ पे जुल्म हुआ, मेरी बेटी पे जुल्म हुआ, मैं जुल्म का बदला लूंगा। अल्लाह की शान देखिए, जब मक्का फतह होता है तो हिबार इब्नुल अस्वद को अंदाजा था कि मैंने क्या किया हुआ है। उसने सोचा कि मैं ईरान भाग जाऊं ताकि मैं बच जाऊं। तो किसी ने कहा कि एक मरतबा जाके एक्सक्यूज तो कर लो। हिबार इब्न अस्वद आता है और माफी मांगता है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना बड़ा उसका किया हुआ जुल्म उस वक्त उसको माफ फरमा देते हैं। मक्का में एक असलहा डीलर था, उसका नाम था सफवान बिन उमैया, वो सरदाराने कुरैश में से था। उसका काम ये था कि उसके पास हजारों की तादाद में तलवारें, नेजे, तीर पड़े होते थे। जब कबीलों की जंग होती थी तो किराए से लेते थे उस पर। हत्ता के जब जंगे हुनैन हुई, रवायात में है कि खुद नबी अलैहिस्सलाम ने उससे कई हजार नेजे, तीर, तलवारें उधार लिए जंग के लिए। वो इतना बड़ा असलहा है। अब नबी अलैहिस्सलाम का इशारा, उसने एक तलवार को किसी खास तरीके से जहर में बुझाया
इस तरह कि अगर उस तलवार का थोड़ा सा भी कट किसी बंदे को लग जाता तो जहर ऐसी थी कि वो बंदा बच नहीं सकता। उसके बाद उसने अपने खानदान में से एक बंदे को जिसका नाम था उमैर बिन वहब उसको बुलाया और कहा सुनाओ क्या हाल है। उसने कहा बस आजकल काम काज कोई नहीं, बाकी तो ठीक है। उसने कहा सुनो, मैं तुम्हारी बिरादरी का बड़ा हूं, मैं पूरी बिरादरी के सामने तुम्हारे बीवी बच्चों के पूरी जिंदगी के खर्चे की जिम्मेदारी उठाता हूं, मैं हत्या भी तुम काम करके आओ। कौन सा काम? कहने लगे ये तलवार लो और मदीना जाओ और मौका पाके अगर छोटा सा भी तुमने वार कर लिया ना तो मसला ये खत्म नहीं हो जाएगा। चुनाचे उमैर वो तलवार लेके मदीना तैयबा आया। अल्लाह ताला की शान देखिए कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की नजर पड़ गई। अल्लाह ने उनको वो फहम दी थी, वो विजडम दिया था कि वो पहचान गए। उन्होंने पकड़ लिया और पकड़ के नबी इस्लाम के पास लाए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये उमैर आया है। नबी इस्लाम ने बिठा लिया, फरमाया उमैर क्यों आए हो? मैं तो वैसे ही मदीना के करीब से गुजर रहा था, इन लोगों ने मुझे पकड़ लिया, आपके पास ले आया। नबी सामने फरमाया अच्छा ये बताओ तुम्हारी और सफवान की गुफ्तगू क्या हुई थी? तो पहले तो उसने झूठ बोला, मेरी तो कोई गुफ्तगू नहीं हुई। फरमाया कि उसने तुम्हारे सारे घर वालों के नान नफके का जिम्मा नहीं लिया और उसने इस नीयत से नहीं भेजा कि तुम मुझे आकर कत्ल करो। जब नबी सामने ये फरमाया उमैर डर गया कि इस बात का मेरे और सकवान के सिवा किसी बंदे को इल्म नहीं था। अब अगर मदीना में ये बात मुझे बताई जा रही है तो ये इस बात की दलील के वाकई ये अल्लाह के सच्चे पैगंबर हैं। उमैर कलमा पढ़ता है और मुसलमान हो जाता है। नबी इस्लाम उसको वापस भेज देते हैं। अब उमैर मुसलमान हो गया, शिकार करने को आए शिकार हो के जाए। जब मदीना जब मक्का मुकरमा फतह हुआ तो सफवान को पता था कि मैंने क्या किया था, तो सफवान उस वक्त यमन की तरफ भागने लगा। मक्का मुकरमा से ये जद्दा तक पहुंच गया था कि उमैर नबी इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुआ। ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमैर ने उस वक्त बड़ा ब्लंडर कमिट किया था मुझे भेज के, मैंने कलमा पढ़ लिया, इस्लाम कबूल कर लिया, अगर सफवान भी कलमा पढ़ ले तो उसकी जान की माफी हो जाएगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हां मैं माफ कर दूंगा, मैं अगर उसको बताने जाऊंगा ना तो वो मुझसे प्रूफ मांगेगा, तो मैं उसको क्या प्रूफ दूं? नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी पगड़ी अपना अमामा उतार कर दिया कि ये अमामा लेकर जाओ और उसको दिखाओ कि मैं उसको कलमा पढ़ने पर सारा कुछ माफ कर दूंगा। जब सफवान को ये पता चला उसको यकीन नहीं आता था, उसने कहा अच्छा उमैर मैं तुम्हारे साथ जाता हूं, पता नहीं मेरे साथ होगा क्या। नबी सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ, कहने लगा जी मैं वापस तो आ गया हूं मगर मैं मुसलमान तो अभी नहीं होता, मुझे 2 महीने की मोहलत चाहिए। नबी इस्लाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें 2 महीने की बजाय 4 महीने की मोहलत देता हूं। सफवान ने रहना शुरू कर दिया। अल्लाह की शान, जब नबी इस्लाम की जात बाबरकात को करीब से देखा तो पहले महीने में ही कलमा पढ़ा वो मुसलमान किया। वो लोग जो खून के प्यासे थे, जो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के प्लानिंग किया करते थे, जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर काबू पाते थे उनको माफ फरमा देते थे। ये कितनी अजीब बात है। चुनाते फतेह खैबर के वक्त एक यहूदी औरत ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त में जहर मिलाकर दी थी
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्दा फरमाने से पहले उसी जहर का असर ज्यादा हो गया था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने का जरिया बन गया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कलाम औरत है, उसने माफी मांगी। नबी अलैहिस्सलाम ने उस जहर खिलाने वाली औरत को भी माफ करवा दिया। नजद के गजवा से नबी अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए, एक जगह आकर रुके, सोना था। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार एक दरख्त की शाख के साथ लटका दी, आराम फरमाने लगे। एक बंदू उधर से गुजरा, उसने सोचा भाई तलवार भी लटक रही है और सोए हुए भी हैं, तो इससे बेहतर मौका कब मिलेगा। चुनाते उसने तलवार अपने हाथ में ले ली। जब तलवार हाथ में ली तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए। उसने देखा कि बेदार हो गए तो कहते हैं मैं या से मुकमिन्नी या मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अब मुझसे कौन बचा सकता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह। इस लफ्ज में ऐसी तवज्जो थी, ऐसी तासीर थी, ऐसी जाज़बियत थी कि इसको सुन के उसका रूह तारी हुआ और वो कांपने लगा, हद तक तलवार नीचे गिर गई। रवायत में है कि नबी अलैहिस्सलाम ने तलवार को पकड़ लिया, फरमाया मैं यहां से मुकमिन्नी, तुम्हें कौन मुझसे बचाएगा। अब लगा भी नहीं करने, आप सखी माफ करने वाले, आपके वाले सखी, आप तो सखियों के खानदान में से हैं, प्लीज मुझे माफ कर दे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बंदे को उसी वक्त माफ फरमा दिया। हम तो किसी का लफ्ज माफ नहीं ना करते, किसी की कोई बात माफ नहीं ना करते, फिक्रा माफ नहीं करते। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जान के दुश्मन को माफ फरमा रहे हैं। चुनाची जब नबी इस्लाम के पास ताइफ के लोग आए कि जी आप हमें माफ कर दें, तो नबी इस्लाम ने माफ फरमा दिया। माफ तो फरमा दिया, लेकिन सईद आशदीकर ने पूछा ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी जिंदगी में सबसे ज्यादा अजियत वाले दिन कौन से गुजरे हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आयशा मुझे ताइफ में जो पत्थर मारे गए थे और वहां के लड़कों ने जो मुझे शहर से निकालने के लिए धक्के दिए थे और मेरे नालैन मुबारक मेरे खून से भर गए थे, मुझे इतनी उस वक्त अजियत पहुंची थी आयशा, 9 साल गुजर गए हैं मैं अभी तक उसकी तकलीफ को नहीं भूला। 9 साल गुजर गए, अब 9 साल जो बंदे को तकलीफ न भूले वो कैसी तकलीफ होगी। उसकी वजह यह थी कि नबी इस्लाम मक्का मुकर्रमा से सफर करके तशरीफ ले गए थे और दस्तूर ये था कि वो लोग जो रिश्तेदार थे वालदा की साइड से वो खिलाते पिलाते मेहमान नवाजी करते, उन्होंने तो कुछ भी ना किया और ये कहा कि तुम शहर में रह ही नहीं सकते। तो आपने फरमाया कि मुझे थकावट है, आराम करना चाहता हूँ, बैठ भी नहीं सकते, शहर से निकलो। अब बताएं जब ये मामला हो, वो लोग आते हैं नबी अलैहिस्सलाम के पास, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें माफ कर दीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने ताइफ के लोगों को भी माफ फरमा दिया। नबी अलैहिस्सलाम के दुश्मनों में अबू जहल दुश्मन नंबर अव्वल था, इसी ने ये तजवीज दी थी कि सब कबीलों में से नौजवान चुन ले और नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक घर का घेरा करके खड़े हो जाएं और जब आप सुबह के वक्त मस्जिद जाने के लिए निकलें तो सब हमला कर दें। इतने कबीलों के साथ ये खानदान कैसे लड़ेगा। जिसने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये मामला करने की प्लानिंग की, आप सोचिए उसका बेटा इकरमा
उसको पता था कि मैं अबू जहल का बेटा हूँ, और मैंने बदर में भी लड़ाई की और मुसलमानों के खिलाफ हर मौके पे मैं लड़ा हूँ, बहादुर भी बड़े थे। आज मुसलमान फतह याब हो गए, मेरी आज खैर नहीं। वहां से भागे। उनकी बेटी उनकी बीवी, उसका नाम था उम्मे हकीम, वो नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई, कलमा पढ़ा मुसलमान हो गई। फिर वो कहने लगी कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा खामिद इकरमा भाग गया है अपनी मौत के खौफ की वजह से, अगर आप उसको अमान दे दें तो मैं उसको लाती हूँ ढूंढ के कि वो कलमा पढ़ ले। नबी इस्लाम ने फरमाया कि हाँ, मैंने उसको अमान दे दी। बीवी ढूंढने निकली। अब जद्दा के करीब यही रास्ता था और यहाँ कश्ती थी, वो कश्ती के ऊपर बैठ के जा चुका था, तो उम्मे हकीम रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एक कश्ती की राय पे ली और कश्ती वाले को कहा कि तेज चलो, मुझे उस कश्ती वालों से मिलना है। पानी के अंदर दो कश्तियां करीब होती हैं, उम्मे हकीम रजी अल्लाह ताला अन्हा अपने खामिद को अपनी कश्ती में बुलाती हैं और कहती हैं, देखो मैंने तुम्हारी जान की अमान ले ली, तुम वापस चलो। उनको यकीन नहीं आता था। उसने कहा, मैंने उनकी मुबारक जुबान से माफी के लफ्ज खुद सुने हैं, चलो। चुनाचे वो वापस आए। अब जब वो मक्का मुकरमा में नबी इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुए तो मुसलमान तवक्को नहीं कर सकते थे। चुनाचे जैसे ही वो आए तो एक सहाबी जो थे वो नबी इस्लाम की खिदमत में आए, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अबू जहल का बेटा आया। एक अजीब बात थी उस वक्त, अबू जहल का बेटा आया। नबी अलैहिस्सलाम लेटे हुए थे, उठ खड़े हुए और फौरन बाहर निकले और कहा, ए मुहाजिर सवार, तेरा आना मुबारक। अल्लाहु अकबर। इसको माफी और दरगुजर कहते हैं कि जान के दुश्मनों को भी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम से माफ करवा देते थे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतुल्लिल आलमीन थी। अबू सुफियान जो नबी अलैहिस्सलाम के दुश्मनों में से बड़ा दुश्मन था, हत्ता के जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की प्लानिंग थी उन करने वालों में वो शामिल था। फिर बदर में शामिल रहा और जंग खंदक में तो वो तमाम काफिरों की फौज का बड़ा सिपा सालार बनकर आया, वो लीड कर रहा था। अब बताएं कि जो दुश्मनों की फौज का सरगना बन के आए और जिसने इतना सताया हो और इतनी तकलीफें पहुंचाई हो, क्या हुआ कि जब मुसलमान फतेह मक्का के लिए चले तो अबू सुफियान कहीं बाहर फिर रहा था, मुसलमानों ने पकड़ लिया। तो ये अब्बास नामा के पास आ गया, कहने लगा मुझे अपने साहिब के पास ले जाओ। तो अब्बास लान उनको लेकर आए, उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कलमा पढ़ना चाहते हैं। नबी सलाम ने फरमाया, अच्छा अगर ये कलमा पढ़ ले मैं अपना सारा कुछ इनको माफ करने के लिए तैयार हूँ। नबी सलाम ने माफी फरमा दिया। फिर अबू सुफियान साथ मिलकर मक्का मुकरमा चले तो नबी सलाम ने ऐलान करवा दिया, मन दाखला दार अबी सुफियान फकन पकाना आमिना, कि जो अबू सुफियान के घर में भी दाखिल हो जाएगा वो भी अमन पा जाएगा। एक दुश्मन है, उसको ही माफ नहीं किया, उसके घर में पनाह लेने वाले लोगों को भी माफ करवा दिया। दुनिया ने माफी की ऐसी मिसालें कभी नहीं देखी जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया। कि नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में एक और बड़ा सदमा था कि जंगे उहद में आपके चचा और आपके दोस्त सैयदना हमजा रज़ी अल्लाह ताला शहीद हो गए थे। तो नबी इस्लाम के हम उम्र थे तो दोस्ती भी थी, रिश्ते में चचा भी थे तो और भी ताल्लुक था, और उनकी वजह से नबी इस्लाम को बहुत तकवीयत मिली थी। तो नबी अलैहिस्सलाम बहुत उनसे मोहब्बत फरमाते थे। अल्लाह की शान के वाशी
एक हबशी था, हिंदा ने अपने वालिद का बदला लेने की खातिर उसको बुलाया और कहा कि अगर तुम इस बंदे को मारोगे इनाम भी दूंगी आजाद भी कर दूंगी। अब ये बंदा अपने नेजे के निशाने में बड़ा मशहूर था। कहते हैं कि ये अगर 100 मर्तबा भी नेजा फेंकता था तो एक मर्तबा भी निशाना कजा नहीं होता था, इतना निशाना था। चुनाचे हिंदा ने वादा कर लिया कि इस जंग में तुझे और कुछ नहीं करना, हमजा रज़ियल्लाहु पे हमला करना। चुनाचे क्या हुआ, जंग शुरू हुई, सैयदना हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हिस्सा ले रहे हैं और ये छुपता छुपाता अपना नेजा लेके हमजा रज़ियल्लाहु के पीछे है, क्योंकि उसने तो टारगेट करना था। और वही हुआ कि उसने नेजा मारा जो हमजा रज़ियल्लाहु के सीने में पेट में आके लगा और उसी नेजा के लगने की वजह से आपकी शहादत हो गई। उनकी शहादत नबी अलैहिस्सलाम के लिए इतना बड़ा सदमा था कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैयत के ऊपर बैन करने की इजाजत होती तो मैं औरतों को कहता मेरे चचा की मैयत पर बैन करें। इतना तो सदमा था ना, इतना। फिर हुआ क्या था कि जब उनको शहीद किया तो हिंदा खुद गई थी और हिंदा ने जाके उनकी आंखें निकाली, उनके कान काटे, उनका चीर के सीना दिल निकाला और उनके दिल को दांतों से चबाया। लाश पहचानी नहीं जाती थी। जब नबी इस्लाम ने देखा इतना दुख हुआ कि कोई हद नहीं, मगर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र फरमाया और उनको सैयद शुहदा का खिताब दिया। वो चचा का कातिल और वो औरत जो चचा के दिल को चबाती है। जब नबी इस्लाम ने मक्का मुकर्मा को फतह किया वो हिंदा आई और वो तो पर्दे में थी, बुरके में थी, चादर में, जैसे औरतें होती थी उस वक्त, और उसने चादर के अंदर से ऊंची आवाज से कलमा पढ़ दिया। नबी इस्लाम ने सुना, फरमाया हिंदा तूने कलमा पढ़ लिया, ठीक है मैं तुझे माफ करता हूँ। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माफी का उसको तवक्को नहीं थी, वो समझती थी कि आज मुझे जरूर कत्ल किया जाएगा। जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ कर दिया तो वो कहने लगी कि सच्ची बात करती हूँ, जितने खेमे थे उनमें आज से पहले सब खेमों में मुझे सबसे ज्यादा नफरत आपके खेमे से होती थी, पर आज आपने मुझे माफ करके मेरा दिल जीत लिया। जितने खेमे हैं इनमें सबसे ज्यादा मोहब्बत मुझे आपके खेमे से। हिंदा को भी माफ कर दिया और वही हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम इंतजार में थे कि वाशी अगर मिल जाए तो मैं अपने चचा का बदला उससे लूंगा। और अल्लाह की शान देखिए कि वो वाशी रिश्तेदारों को जानते थे नबी अलैहिस्सलाम की माफी देने को, वो छुप के आए पीछे से और पीठ के पीछे से आके पहले कलमा पढ़ा और सामने आए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने देखा कि कलमा भी पढ़ चुका और है भी चचा का जो है ना कातिल, तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाशी मैंने तेरे कलमे को कबूल कर लिया और मैंने तुझे माफ भी कर दिया। इतनी सी बात है, तुम मेरे सामने आओगे मुझे अपने चचा का वो वाकया याद आ जाएगा, तुम्हारा नुकसान ना हो जाए, तुम चले जाओ मेरे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाशी को भी माफ फरमा दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। जिस दिन मक्का फतह हुआ तो मक्का की चाबी थी उस्मान बिन तलहा के पास। नबी सामने पैगाम भेजा कि भाई मुझे बैतुल्लाह की चाबी ला के दो। चाबी आ गई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह का दरवाजा खुलवाया, अंदर तशरीफ ले गए और अंदर जाकर नफल पढ़े, दुआ मांगी। जब नबी अलैहिस्सलाम बाहर आए तो आपने ताला बंद करवाया। अब सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो करीब करीब थे ना, अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली मुल्तज़ा, अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, ये सारे करीब करीब थे और इनमें से हर बंदे के दिल की चाहत थी
कि ये चाबी का जिम्मेदार किसी को तो बनाएंगे ना, तो बैतुल्लाह की चाबी का जिम्मेदार हमें बनने की ताकत मिल जाए। वो साथ साथ थे, साथ साथ है। नबी अकरम ने जब दरवाजा बंद करवा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान को बुलाया। उस्मान आ गया, खड़ा है। नबी अकरम ने फरमाया, उस्मान उस वक्त को याद करो जब मैं हिजरत के लिए जा रहा था, मेरा बड़ा जी चाहता था कि मैं बैतुल्लाह के अंदर जाऊं, अल्लाह की इबादत करूं, और उस वक्त मैंने तुम्हें कहा था कि दरवाजा खोल दो और तुमने खोलने से इनकार किया था। और उस्मान, मैंने तुम्हें यह भी कहा था कि आज तुम मेरे कहने पे दरवाजा नहीं खोल रहे, एक वक्त आएगा जिस हालत में मैं हूं इस हालत में तुम खड़े होगे, और जिस हालत में तुम खड़े हो उस हालत में मैं होऊंगा। और उस्मान, तुम्हें मेरी इस बात पे गुस्सा आया था और मैं चला गया था बगैर बैतुल्लाह में दाखिल हुए। उस्मान, देखो मेरे अल्लाह ने वादा सच्चा कर दिया, आज चाबी मेरे हाथ में है, तुम खाली हाथ मेरे सामने खड़े हो, मगर उस्मान मैं तेरे साथ वो नहीं करूंगा मेरे साथ किया था। उस्मान, मैं तेरे साथ वो नहीं करूंगा जो तुमने मेरे साथ किया था, मैं चाबी तुम्हें वापस करता हूं, ये कयामत तक तुम्हारे खानदान में रहेगी। अल्लाह अकबर करीम, ये अफ़ो दरगुज़र कहलाती है, ये माफी की सिफत कहलाती है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को माफ कर दिया कि कोई तवक्को भी नहीं कर सकता था कि उनको माफ किया जाएगा। यही वजह है कि जिस दिन मक्का फतह हुआ तो मक्का के सारे सरदार नबी इस्लाम के सामने आकर बैठे हैं, सब मुजरिम हाजिर हैं। ये वो लोग थे जिन्होंने मुसलमानों के मकानात को कब्जे में लिया था, बागात को या जायदादों को कब्जे में लिया था और मुसलमानों को तकलीफें पहुंचाई थी। नबी इस्लाम को याद था कि इन्होंने शेबे अबी तालिब ने मेरे साथ क्या किया। नबी अलैहिस्सलाम को याद था कि मेरे बिलाल के साथ क्या हुआ। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद था कि खुबाब के ऊपर चट्टान कैसे रखी जाती थी, दाग उनको कैसे लगाए जाते थे। नबी अलैहिस्सलाम को याद था कि अबू जुंदल रज़ियल्लाहु के साथ क्या हुआ, जुनैरा रज़ियल्लाहु के साथ क्या हुआ, सुमैया रज़ियल्लाहु के साथ क्या हुआ, सब बातें याद थी। मगर नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का के उन लोगों से बदला लेने की बात नहीं की, ये पूछा बताओ तुम क्या चाहते हो। उन्होंने कहा कि एक करीम जो दूसरों के साथ सलूक करता है, हम आपसे उसी की तवक्को करते हैं। तो नबी इस्लाम ने फरमाया, अच्छा यूसुफ अलैहिस्सलाम करीम थे, उन्होंने अपने भाइयों की गलतियों को माफ कर दिया था। जो लफ्ज यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहे थे, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, आज मैं वही लफ्ज तुम्हें कह के तुम्हारी सब गलतियों को माफ कर देता हूं। तारीख इंसानियत ने माफी का ऐसा मंजर कभी नहीं देखा जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो नबी अलैहिस्सलाम ने तालीम दी कि देखो दूसरा बंदा गलती कर सकता है मगर अजमत उससे बदला लेने में नहीं, अजमत उसको माफ कर देने में हुआ। आप सोचिए कि यही तालीम फिर आगे सहाबा में चलती रही, चुनांचे सहाबा रजी अल्लाह तआला में भी माफी की सिफत बहुत ज्यादा थी। सैयदना हुसैन लानो के घर एक मेहमान आता है, आपने अपनी बांदी से फरमाया कि इसके लिए कुछ शोरबा लाओ, जैसे आजकल हम चाय पीते हैं। तो अरबों के जमाने में घरों में शोरबा होता था तो बस गर्म करके वो दे दिया करते थे। बांदी गई और उसने गरम गरम प्याला, गरम गरम शोरबे का प्याला भरा और लेके आने लगी। जब कमरे में दाखिल होने लगी तो वो कहीं देख रही थी और पांव जो कहीं अटका तो सारा का सारा गरम शोरबा सैयदना हुसैन लानो के ऊपर आ गया। अब जरा अंदाजा लगाएं कि बॉइलिंग वाटर अगर गिरे जिस्म पर तो कितनी तकलीफ होती है। तो सैयदना हुसैन लानो को बहुत गुस्सा आया कि इतनी बेध्यानी, आपने गुस्से के हालत में उस औरत की तरफ देखा
वो भी उसी घर की तरबियत याफ्ता थी, जानती थी कि इन हजरात का कुरान पे अमल कैसा है। जब देखा कि उस्मान गनी लानो को गुस्सा आया तो वो कहने लगी वल का जमीन अल गई, गुस्से को पी जाने वाले। सैयदना हुसैन लानो फरमाया अच्छा मैंने अपने गुस्से को पी लिया। वो कहने लगी वला पीना निन्नास, इंसानों को माफ कर देने वाले। फरमाया अच्छा मैंने भी तुम्हें माफ कर दिया। तो उसने कहा वल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ने कुकारों से मोहब्बत करते हैं। फरमान लेके जाओ मैंने तुम्हें अल्लाह के रास्ते में आजाद कर दिया। ऐसा कुरान मजीद की आयतों पे अमल था उनका, कहां गुस्सा है और कहां गुस्से की हालत में गुस्सा ही नहीं रोका, सिर्फ उसको माफ ही नहीं किया बल्कि उसको अल्लाह के रास्ते में आजाद भी कर दिया। ये नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को सिखाई थी। चुनाचे हमारे अकाबिर जितने भी थे सब के अंदर ये सिफत होती थी, अपुदर गुदर करने वाले, माफ कर देने वाले। हमारे इलाके में एक बुजुर्ग हैं हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह। उनके हालात जिंदगी पे बड़ी तफसीली किताब है। उनका एक अजीब वाकया है, जरा सुनिएगा कि एक दफा वो कश्ती का सफर कर रहे थे और हवा तेज चल रही थी तो सर पे टोपी थी, उन्होंने टोपी उतार के जेब में डाल ली कि कहीं हवा से ये टोपी उड़ के पानी में ना चली जाए। पर उन्होंने एक दिन पहले हलक करवाया था, उस तरफ करवाया था तो बाल बिल्कुल साफ से शेव हुई थी। बहुत सारे मर्द औरत थे, बड़ी कश्ती थी। तो आप नीचे बैठे अपने जिक्र मुराकबे में लगे हुए हैं। अल्लाह की शान, एक बच्चा करीब से गुजरा, उसने जो चमकता हुआ सर देखा तो उसने हाथ लगाया, उसको बड़ा नरम नरम लगा। उसने जाके दूसरे बच्चे को बताया तो दूसरा बच्चा भी आया, उसने भी आके हाथ लगाया, उसको भी बड़ा नरम लगा। लोग बच्चों ने एक तमाशा ही बना लिया। उनमें एक बच्चा शरारती था, उसने आके हाथ लगाने के बजाय एक थप्पड़ लगा दिया। सब लोग देख रहे हैं, मर्द औरतें, और हंस रहे हैं। और अल्लाह के ये वली बस बैठे अल्लाह की याद में लगे हुए। अब ये कि हर बच्चा आता थप्पड़ लगाता और लोग कहका लगा के हंसते और ये बुजुर्ग उसी तरह बैठे। जब उन्होंने खूब सताया तो जब अल्लाह वालों को कोई सताता है तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत को जला आ जाता है। तो रब करीम ने इल्हाम फरमाया अली हजवेरी इतना जर्फ तेरा कि ये इस तरह तुम्हें ह्यूमिलिएट कर रहे हैं और तू आराम से बैठा मेरी याद में लगा हुआ है। अगर तू कहे तो मैं इस कश्ती को अभी उलट देता हूं ताकि ये सारे ही पानी में गर्क हो जाए। अगर तू कहे तो मैं इस कश्ती को अभी उलट देता हूं। जब ये इल्हाम हुआ तो अली रहमतुल्लाह ने उसी वक्त दुआ मांगी, ए अल्लाह अगर कश्ती उलटनी ही है इन सब लोगों के दिलों की कश्ती को उलट दीजिए। दुआ कबूल हो गई। कहते हैं कि कश्ती में जितने मर्द औरत सवार थे उनमें किसी को मौत नहीं आई, अल्लाह ने मौत से पहले उसको विलायत अता कर दी। करने वाले क्या कर रहे थे, और इल्हाम होता है कि आप कहें तो हम कश्ती को दबो दे। फरमाया अल्लाह जब कश्ती ही उलटनी है तो फिर इनके दिलों की कश्ती को क्यों नहीं उलटते। ये अल्लाह वालों की सिफात होती है कि वो दूसरों की गलती को कोताहियों को इतना जल्दी माफ कर देने वाले होते हैं। चुनाचे हमारे एक बुजुर्ग थे, वो किसी जगह बयान के लिए गए। बयान के लिए गए तो वहां किसी ने पर्ची भेजी और कहा कि तीन बातें लिखी। पहली बात लिखी कि तुम काफिर हो और दूसरी बात लिखी तुम हरामजादे हो
और तीसरी बात लिखी कि संभल के बात करना। अब हम जैसा अगर कोई होता छोड़ दिला तो या तो बयान न करते या फिर लोगों को डांट पिलाते। कौन है ऐसा कहने वाला? वो इतने खरे लोग थे, मजमे के सामने पर्ची पड़ दी और फरमाया कि देखो भाई लिखा है किसी ने कि तुम काफिर हो, तो भाई सारा मजमा गवाह है, मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो रहा हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। और भाई लिखा है कि तुम हरामजादे हो, तो भाई मेरी वालदा और वालिद के निकाह के जो गवाह हैं वो अभी तक जिंदा हैं, मैं आपको नाम पता बता देता हूं, आप जाके तस्दीक कर ले तो पता चल जाएगा कि मैं निकाह की औलाद हूं या जिना की औलाद। और तीसरी बात फरमाई के लिखा है कि संभल के बात करना, तो भाई मैं चंदा तो मांगने आया नहीं, मैं तो दीन की बात करने आया हूं, जो खरी बात होगी मैं आप लोगों के सामने कर दूंगा। फिर हजरत ने अपनी तकरीर शुरू करवा दी। ऐसे खरे लोग थे, ऐसे ऐसी ज्यादती करने वाले लोगों को भी माफ करवा दिया। एक उसूल याद रखें कि बंदा जब किसी को माफ करता है ना, तो माफ करने वाला फिर पूरी जिंदगी उसका चाहने वाला बन जाता है। ये माफी की सिफत है। जब आपने किसी का दिल जीतना हो ना, उसको माफ कर दीजिए, दुश्मन भी हमेशा के लिए आपका मुहिब बन जाएगा। ये माफ करना ऐसी चीज होगी दायमी खुशी। चुनाचे एक आदमी ने वाक्य लिखा है कि मैं सरकारी अफसर था और मैं सरकारी दौरों पे जाया करता था, गेस्ट हाउस में मैं ठहरा हुआ था, मुझे एक शहर से दूसरे शहर जाना था, मैं अपना बैगेज लेके स्टेशन पर पहुंचा और वहां मैंने कुल्ली को किराए पे कर लिया,